अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। तो मैंने रिसेंटली सेल में से जो है ना सना सफ़ीना का सूट बाय किया था। मैंने और भी किए हैं, वो मैं आहिस्ता आहिस्ता दिखाऊंगी जब मेरे आ जाएंगे। तो ये सूट था 4000 का, जो मुझे 2000 में पड़ा और डिलीवरी फ्री थी। बहुत प्यारा था और था ये लीलन के अंदर, शॉल थी इसके साथ लीलन की। और कंप्लीट जो है ना ये फूल बने में बहुत प्यारा कॉम्बिनेशंस, कलर बहुत खूबसूरत थे। तो अगर आप लोगों ने भी ख़रीदने हैं तो वेबसाइट पे जाके आप देख लें, बहुत सारी कलेक्शन आई हुई है। और ये भी पड़ा हुआ है अभी सूट, अगर आप लोगों ने लेना है तो आप ले सकते हैं। तो इसके साथ पैच वाला गला था जो कि बाद में लगेगा। और बाकी ये जो है ना शर्ट और दुपट्टा है। तो ये 2000 में मिला था, बहुत रीज़नेबल प्राइस है। अगर आप लोग भी बाय करना चाहते हैं तो ले सकते हैं। इसमें मैं आपको कंप्लीट लुक दिखा रही हूँ सूट की। तो ये विंटर कलेक्शन थी जो कि 50% ऑफ पे लगी हुई है, तो आप लोग बाय कर सकते हैं। अल्लाह हाफिज़।